ताज्या घडामोडी आणि नवीन बातम्या पाहण्यासाठी आमचं मी साक्षीदार हे चॅनल सबस्क्राईब करा जेव्हा बेचाळीस वर्षीय रुग्णामध्ये धोकादायक पद्धतीने वाढलेला उच्च रक्तदाब नियंत्रित करण्यात नियमित उपचार अयशस्वी ठरली तेव्हा डॉक्टर ब्रजेश कुमार कुंवर रेनर डिनर व्हेशन या एका अभिनव उपचाराकडे वळले अपोलो हॉस्पिटल नवी मुंबई येथील वरिष्ठ इंटरनॅशनल कार्डिओलॉजिस्ट डॉक्टर ब्रजेश कुंवर यांनी नवी मुंबईतील अशा प्रकारची पहिलीच तीव्रता कमीत कमी असलेली शस्त्रक्रिया केली हे उपचार म्हणजे हायपर टेन्शन व्यवस्थापनामध्ये झालेली लक्षणीय प्रगती दर्शवतात रायगड उरण येथे राहणारे चेतन वाजेकर हे मनमुराद भटकंती करणारे आणि साहसी उत्साही पर्यटक विविध प्रकारची अँटी हायपर औषधे घेऊनही अनियंत्रित राहत असलेल्या उच्च रक्तदाबाच्या विकाराचे म्हणजेच रेजिस्टर्ड हायपरटेन्शन विरुद्ध ते दे झुंज देत होते सक्रिय कार्यमग्न जीवनशैली असूनही त्यांचा रक्तदाब धोकादायकरीत्या उच्चच राहिला होता त्यामुळे हृदयविकाराचा झटका पक्षाघात मूत्रपिंड निकामी होण्याचा धोका वाढत होता या गोष्टीचा त्यांचा आरोग्यावर विपरीत परिणाम होऊ शकत होता चेतन वाझेकर पेशंट उच्च रक्तदाब विकारग्रस्त म्हणाले या उपचारापूर्वी माझ्या उच्च रक्तदाबामुळे दैनंदिन कामे करणे देखील कठीण झाले होते तब्येतीची सदैव काळजी वाटत होती डॉक्टर कुंवर आणि अपोलो हॉस्पिटलचे आभार मानतो त्यांच्यामुळे मला नवजीवन मिळाल्यासारखे वाटत आहे माझा रक्तदाब नियंत्रणात आहे आणि सतत मला कधी काय होईल याची चिंता करत बसण्याऐवजी मला छान स्वास्थ्यपूर्ण वाटत आहे आता परत एकदा आयुष्याची घडजोड सुरू करायला आणि स्वतःच्या तब्येतीची काळजी करत न बसता नवनवीन शिखरांवर विजय मिळवण्यास मी उत्सुक आहे असे त्यांनी सांगितले टेस्ट वगैरह करने के बाद ही पता चलता है ऐसे सिम्टम्स तो आते नहीं है सप्टेम्बर दो हज़ार बीस में हाइपर टेंशन डिटेक्ट हुआ दो हज़ार बाईस में मेरा सर ने एंड परफॉर्म किया था लगभग एक साल से वापिस वही तकलीफ हो रही थी पी पी की तीन महीने से विज़न हो रहा था तो सर को फिर को चालू किया और बीपी पी एकदम शूट हो जाता था तो सर को गए हफ्ते में इक्कीस इक्कीस तारीख को अप्रोच किया सर ने टेस्ट परफॉर्म करके कहा कि ये लास्ट ऑप्शन है आर्गे परफॉर्मेंस टीपी करने के लिए तो क्या सर सर दो हज़ार इक्कीस से सर सर के पास ही ट्रीटमेंट चालू है तो सर ने कहा आर्गिन करना है तो करना है तो तेईस तारीख को एडमिट हुआ उस दिन भी बहुत शुरुआत था आगे एक डेढ़ दो घंटे में सर्जरी सर ने परफॉर्म कर दिया आज डी पी बहुत कंट्रोल तो में है मतलब तो मैं डेली डे चेक कर रहा हूँ जो पहले दो सौ चालीस तक गया था आज वो एक सौ बीस एक सौ तीस के आगे बढ़ने रहा है एडमिशन चालू है पर बढ़ नहीं रहा है उसकी वजह से जो मैं रिविजन था मैंने सबसे कुछ काम नहीं कर पा रहा था वो सब आज में सब मेरी परफॉर्म कर पा रहा था थैंक्स टू सर और हॉस्पिटल उन्होंने

आज ते काही नाही बीपी पहिली वर्ष बीपी एकदम कंट्रोल मध्ये आलेला आहे क्लियर दिसते मला तो वगैरे जात नाही आहे मी माझ्या जे काम आहेत डेलीचे तुम्ही व्यवस्थित करू शकतो बऱ्याच वेळ आपण सदस्य म्हटलं मल्टी फॅक्टरी जे आपण म्हणतो अपोलो अपन करने बड़ा साजी डिपार्टमेंट बन उसमें कार्डियोलॉजी कार्डियोलॉजी से लेके जो, ले जो टेक्नोलॉजी चाहिए इक्विपमेंट चाहिए से लेके हार्ट ट्रांसप्लांट तक हमारे पास ऐसी जो हम बोल रहे हैं ऐसे प्रोसीजर जो हम करते है वो हम इस टाइप का इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेन, स्किल सेट एंड टेक्नोलॉजीज़ के साथ ही कर सकते हैं। तो जैसे सर बोल रहे हैं, शायद एक प्रोग्रेस है, एक कोई भी उके दूसरे नहीं कर सकता, लेकिन आप लोगों के साथ में वो स्किल सेट, टेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर है, एंड टीम आलसू। इट इस मल्टी टीम � दी जेव्हा मी आलो एकवीस तारखेला आलो मला हायपाटेशन त्रास दोन हजार एकवीस सप्टेंबर पासून सुरू आहे फेब्रुवारी दोन हजार बावीस मध्ये माझी अँजी सुद्धा ब्रिजेश सरांनीच केली होती जेव्हा मी एक दोन दिवस अगोदर आलो ऑपरेशन करायच्या अगोदर तेव्हा एकदम बीपी शूट झालेला तीन महिन्यापासून मला विजन म्हणजे मला अस्पष्ट दिसायचं चक्कर यायची खोल जायचा मग डॉक्टरांना जेव्हा कन्सल्ट केलं तेव्हा त्यांनी हा हा एक फायनल उपाय सुचवला का तुमचं मेडिकेशन्स पण चालू आहे बीपी कमी होत नाही आहे उद्या तुम्हाला अटॅक किंवा आणखीन किडनी डॅमेज किंवा स्ट्रोक येऊ शकतो तर हा ऑप्शन आहे तर दुसरा पर्याय नसल्यामुळे आणि अजून वय नाही आहे आणि माझे ॲक्टिव लाईफस्टाईल आहे म्हणजे मी सिव्हिल इंजिनियर आहे मी प्रॅक्टिस करतो मी प्रो बाईक रायडर आहे तर मग तेवीस तारखेला ऑपरेशन म्हणजे प्रोसिजर करायचं ठरवलं जास्त फार वेळ नाही एक कॅथलॅबमध्ये एक दीड ते दोन तासाचा प्रोसेस होतं सेम डे मला मध्ये शिफ्ट केलं दुसऱ्या दिवशी संध्याकाळी मला नॉर्मल बाहेर वॉर्डमध्ये त्यांनी शिफ्ट केलं सत्तावीस तारखेला डिस्चार्ज भेटलं आता सगळं म्हणजे नॉर्मल आहे म्हणजे ब्लड विजन नाही आहे बीपी नॉर्म नॉर्मल आहे माझा त्याच्यामुळे आता मी माझे जे दररोजचे ड्युटीज आहेत ते परफॉर्म करायला मी आता हे झालेलं आहे सोमवारी डॉक्टरनी माझं मेडिकेशन पण कमी केलेलं आहे आणखी तीन महिन्यानंतर ते अजून कमी करतील हे फायदा झालेला आहे ऑपरेशनमुळे आणि त्या डॉक्टर मला जवळजवळ दोन हजार एकवीस पासून ट्रीट करत आहेत त्यामुळे मी बिंदास होतो त्यांनी साईला आर्ड करायचं मी गुगल पण सर्च केलं नाही डॉक्टर म्हणाले कर करायचं आहे हे झाल्यावर तुमचं नॉर्मल लाईफस्टाईल जगता येईल म्हंटल हो व्यवस्थित सर्जरी केलेली आहे आणि आज मी माझं आयुष्य पहिल्यासारखं परत जगायला सुरुवात केलेली आहे आपण इन्शुरन्सच्या माध्यमातून नाही इन्शुरन्सचा प्रोसेस हॉस्पिटल आणि इन्शुरन्स कंपनी ह्यामध्ये होतो पेशंटला धावपळ करावी लागत नाही प्रीअप्रूवल सा सबमिट के तो तो, डिस्चार्ज होता मैं प्रोसेस लग नहीं तो इन्शोर कंपनी ने हॉस्पिटल वर्क तो होता पेशंटला तो आपको मालूम है कि ब्लड प्रेशर जो है एक ऐसी बीमारी है जो आपके बहुत सारे ऑर्गन्स को अफेक्ट करती है वो किडनी हो हार्ट हो ब्रेन हो रेटिना हो कुछ ऐसे पेशेंट्स भी होते हैं जिनका बीपी रूटीन दवाओं से कंट्रोल ही नहीं होता है और अगर हम उसको कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये पेशेंट्स बाय द टाइम पाँच सात छः साल के बाद ये आपको किडनी के पेशेंट बन जाएंगे परमानेंटली किडनी डैमेज हो जाएगी हार्ट फेल हो जाएगा ठीक है दस मिलीमीटर बीपी अगर बढ़ता है किसी का उसको ब्रेन के चांसेस ब्रेन प्रॉब्लम्स होने के चांसेस फोर्टी बढ़ जाते हैं स्ट्रोक होने के चांसेस स्ट्रोक मतलब पैरालिसिस पांच मिलीमीटर mm अगर बीपी किसी का बढ़ा रहता है तो उसको हार्ट फेलियर हार्ट अटैक होने के चांसेस दस परसेंट बढ़ जाते हैं तो ये इंपॉर्टेंट है कि ये जो साइलेंट किलर है बीपी उसको हमें ठीक करना है तो अभी कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं वो रूटीन बीपी की मेडिसिन से कंट्रोल नहीं होते हैं अब जैसे इनको छह मेडिसिन चल रही थी एक ही मेडिसिन में तीन दवाइयां थी वो सुबह शाम चल रही थी उसके बाद भी बीपी बढ़ा हुआ था ये यंग पेशेंट है और ये इज ए राइडर इज ए सिविल इंजीनियर इज ए राइडर अभी कब तक आदमी दवा खाएगा और आगे जाकर कभी दवा छूट गई तो वो जो सीवियर जो रिबाउंड ब्लड प्रेशर होता है 240 तक पहुंच गया था इनका बीपी उससे ब्रेन डैमेजेस हो सकते हैं तो हमने इनको आरडीएन ऑफर किया रीनल डीनर्वेशन थेरेपी बेसिकली इस रीनल डीनर्वेशन थेरेपी करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है इसके लिए आपको एक सपोर्ट सिस्टम की चाहिए होता है जो अपोलो में अवेलेबल है जो इसके कैथेटर्स होते हैं वो विदेशों से आते हैं वो इंडिया में बनते नहीं हैं तो वो मेट्रॉनिक का कैथेटर हमने यूज़ किया इस केस में और हमने ये प्रोसीजर डेढ़ से दो घंटे में किया इसमें जो हम लोग जो आ, जो नर्व्स को एबलेट करते हैं वो रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन से करते हैं मतलब उस रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन का हार्ट के ऊपर कोई या बॉडी के ऊपर कोई लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट्स नहीं है इनफैक्ट शॉर्ट टर्म भी कोई प्रॉब्लम नहीं है रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन हम पहले भी हार्ट में यूज करते रहते थे जब अरिथमियाज को ट्रीट करते थे आपने सुना होगा ई पी तो इसका कोई ऐसा साइड इफेक्ट है नहीं और बहुत अच्छे से ये प्रोसीजर हो गया

और वो जो नर्व थी उसको अच्छी तरह से ब्लॉक किया क्योंकि तो ये प्रोसीजर आप बार बार नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक तो कॉस्ट तो इश्यूज भी हैं भाई तो ये प्रोसीजर टोटल अराउंड आठ लाख के करीब पड़ता है तो हमें हम चाहते थे कि इसको पूरा टाइम दे करके ईच एंड एवरी आर्टरी तो पांच आर्टरीज की राइट साइड में रीनल आर्टरी की ब्रांचेस की बात कर रहा हूँ और चार लेफ्ट में थी हम चारों में पांचों में बारी बारी से गए और उस आर्टरीज को अपग्रेड किया सो प्रोसीजर बहुत सिंपल है इसमें कोई ब्लड लॉस नहीं होता है इसमें कोई ऐसा बहुत कोई प्रीरिक्विजिट नहीं है पेशेंट अगले दिन वार्ड में शिफ्ट हो जाता है मोबिलाईज हो जाता है और घर चला जाता है अब हम इनके केस में धीरे धीरे करके इनकी बीपी की मेडिसिन कम कर रहे हैं पहले इससे ज्यादा मेडिसिन से भी बीपी इनका 180, 200 ऐसे पहुंच रहा था अभी हम कम करने के बाद भी वो रोज चेक कर रहे हैं अपना बीपी 120, 130 है और अब हमारा एम ये है कि हम धीरे धीरे करके ये बीपी की दवाइयां और कम करते जाएं। लेकिन मैं इसमें अगेन आपको कहूंगा कि लाइफस्टाइल स्टाइल मॉडिफिकेशन एक्सरसाइज वेट कंट्रोल ये सब भी बहुत इंपॉर्टेंट है आप ऐसा नहीं सोच सकते कि मैं जो मर्जी खाऊं जो मर्जी वेट बढ़ाऊं और बाकी तो हो ही जाएगा आ, रिनल डिनर्वेशन ऐसा नहीं है अभी यह रिनल डिनर्वेशन जो है सिर्फ स्पेसिफिक पेशेंट्स के लिए है जिनको रेजिस्टेंट हाइपरटेंशन है रेजिस्टेंट हाइपरटेंशन का डेफिनेशन मैंने आपको बताया बीपी कंट्रोल नहीं हो रहा है तीन मेडिसिन के अलावा तीन मेडिसिन तीन तीन मेडिसिन चल रही है फिर भी नहीं कंट्रोल अभी फिलहाल ये उसके लिए यूज हो रहा है फ्यूचर में हो सकता है दिस में भी द फर्स्ट लाइन ऐसा हो सकता है आज से पांच साल के बाद हर पेशेंट को हम फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट जो दवा नहीं खाना चाहता उसको ये ऑफर करें कि भाई आप आर्डियन करा लो दवा की जरूरत नहीं है लेकिन राइट नाउ इट इज नॉट द फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट राइट नाउ बीपी मेडिसिन एंड लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन स्टिल रिमेन्स द फर्स्ट चॉइस ऑफ ट्रीटमेंट ऑफकोर्स ऐसे पेशेंट्स के लिए हमको देना पड़ता है करना पड़ता है अपोलो हॉस्पिटल भारत के सर्वश्रेष्ठ हॉस्पिटल में से माना जाता है तो कई बार अगर ऐसी बीमारी है अगर कोई एक मीडियम क्लास अगर पेशेंट है अगर उनका इलाज कराना चाहता है तो उसके लिए क्या बोलो हॉस्पिटल देखिए उसमें यह है कि हमारे मैनेजमेंट की तरफ से भी काफी सपोर्ट रहता है ऐसे पेशेंट्स को ले इमरजेंसी में तो हम लोग शायद किसी को मना ही नहीं करते है. कोई हार्ट अटैक का पेशेंट आता है तो इतनी फ्रीडम हमको दी हुई है टू सेव द पेशेंट इंपॉर्टेंट ये है खैर ये प्रोसीजर कोई एमरजेंसी नहीं है और इम्पोर्टेंट ये है कि इंश्योरेंसेज भी सब कवर करते हैं इनका भी इंश्योरेंस था इंश्योरेंस के इन्होंने अप्लाई किया अप्रूवल आया फिर हमने किया इंपॉर्टेंट ये है कि आपको इंश्योरेंस वालों को कन्विंस करना पड़ता है कि क्यों कर रहे हैं उसका क्या रोल है क्योंकि ये नई पद्धति है लोगों को इसके बारे में ज्यादा मालूम नहीं है आप देखो इंश्योरेंस वालों को हार्ट अटैक के बारे में स्टेंट के बारे में सब कुछ मालूम है लेकिन इस पद्धति के बारे में नहीं मालूम होगा तो आपको अच्छी तरह से उनको समझाना पड़ेगा तो ऐसा नहीं है कि ये कोई बहुत तो और मेरे ख्याल से जैसा आपने पूछा फ्यूचर में इसका दाम और कम हो कोई भी जब नई चीज आती है तो उसको लाइसेंसेस वगैरह सिर्फ कंपनी छोड़ जैसे पहले स्टेंट आते थे डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपए का एक स्टेंट अब तीस हजार में स्टेंट आते हैं तो मुझे लगता है कि आगे जाकर के इसका दाम और कम होगा और ये बहुत ईजिली लोगों को अवेलेबल